जब भी बेबी को आप देखिए हिचकी लेता है, ठीक है? ये देखिए हिचकी ले रहा है अभी, तो इसमें डरने का कुछ नहीं है, ठीक है? ये खुद ब खुद लेते हैं, हर रोज़ हर बार लेते हैं क्योंकि ये अपने पेट का साइज़ बोलते हैं इससे बढ़ता है, इसलिए ये लेते ही रहते हैं, ठीक है? तो इसमें दूध ज़्यादा नहीं पिलाना है और कोई पानी तो पिलाना ही नहीं है 6 महीने तक। तो इसकी वजह से देखने से लगता है कि ये अभी भूख लगी है इसको भूख नहीं लगी है, ये ऐसे नॉर्मली करते हैं और ऐसे ही हिलते रहते हैं कंटिन्यूअसली जब ये हिचकी लेते हैं। तो इसमें डरने की कोई बात नहीं है, बहुत ही बढ़िया है ये और एक हैप्पी बेबी के लिए ये ज़रूरी है। ओके, थैंक यू। और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए।